डिश टीवी में अगर कुछ चैनल में आवाज़ आ रही है और कुछ चैनल में आवाज़ नहीं आ रही है, ये एक छोटी सी प्रॉब्लम है। अगर आप इसको नहीं ठीक करते हैं, टेक्नीशियन को बुलाते हैं, तो आपके पैसे लग जाएंगे। ठीक है जी, 200 रुपये आने के लिए लेगा। बाकी हर टेक्नीशियन को वो दिया होता है टारगेट की सेल करने का, तो आपका कोई पार्ट भी आप बदल के जा सकता है, उसके और ज़्यादा पैसे लग सकते हैं। ठीक है जी, तो इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर कुछ चैनल पे आवाज़ आ रही है, कुछ चैनल पे नहीं आ रही, तो उसको कैसे ठीक करना है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ चैनल जैसे यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं, जैसे सेट चैनल हो गया, मतलब सोनी के चैनल है। और यहाँ पर और भी जैसे चैनल मैं बदलता हूँ, NTV हो गया, ये हो गया। ठीक है जी, तो इसमें मेन्यू बहुत जल्दी हट रहा है, इसको मैं इसका टाइमिंग बढ़ा दूँगा तो ये जल्दी हटेगा नहीं, जैसे ये रहा है। तो अगर ये चैनल पे आवाज़ नहीं आएगी तो उसको कैसे पता चलेगा इस पर क्यों आवाज़ नहीं आ रही है। इस पर तो देखो लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि ये लिखा इसलिए आ रहा है कि वो पैकेज में नहीं है। अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ। मेन्यू बटन दबाना है आपने, और ये मेन्यू इसका खुल जाता है। यहाँ पर आपका माई डिश टीवी आएगा लिखा हुआ, और जिंग का बॉक्स होगा तो जिंग आएगा लिखा हुआ। ओके करना है आपने यहाँ पे। ओके करने के बाद में आपने आ जाना है लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे। ठीक है जी, लैंग्वेज पे आप ओके करेंगे, और यहाँ पर ओके करने के बाद में एक सीट और खुलेगी। मैं यहाँ पे इसको यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। इस यहाँ पे ओके कर दिया। ओके करने के बाद में आप यहाँ पर देख रहे हैं ये चीज़, आप यहाँ पर ये 5.1 देख रहे हैं, नो है। अगर इसको हम यस कर देते हैं, मान लो राइट कर दिया, यस कर दिया, मतलब ये ऑन हो गया, तो अब आपके बहुत सारे चांस पे आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है जी, तो जैसे कि अभी यहाँ पर देखो कुछ नहीं आ रहा था, पैसे के बाद में 5.1 आ गया। अब इस पे 5.1 देखो, जिस पे आएगा लिखा हुआ उस पर आवाज़ नहीं आएगी, और उस पर आवाज़ नहीं आएगी तो आपको जो है टीवी चैनल जो है उस पर आवाज़ आएगी ही नहीं। कहने का मतलब देखो यहाँ पे नहीं आ रहा तो इस पर आवाज़ आएगी, और जिस पे 5.1 आ रहा हुआ लिखा हुआ तो उस पर आवाज़ नहीं आएगी। तो ये सेटिंग्स करनी होती है, जैसे कि इस पर आ रहा है। अगर ये चैनल पैड होता तो नहीं आता। एक ये बताने का प्रोसेस है, मैंने बहुत लंबे टाइम तक डिश टीवी में काम किया, तो इसलिए मैं ये सारा कुछ आपको बता रहा हूँ। नॉर्मल चैनल है तो इसमें देख सकते हैं, इसमें भी है। तो 5.1 जिस पे होगा उस पर आवाज़ नहीं आएगी। तो इसको सेटिंग करने का एक ही तरीका है, मेन्यू बटन दबाओ और माई डिश टीवी पे जाओ। यहाँ पर जाने के बाद में आपको इसमें जैसे ओके करना है। ओके करने के बाद में अपने लैंग्वेज पे आना है, लैंग्वेज पे ओके करना है। एक मिनट, यहाँ ओके कर दिया, और इसको आप ऑफ़ कर देना है, तो आपके जो है पैसे बच जाएंगे, और इसको आप बड़े आसानी से अपने ठीक कर पाएंगे। तो ऐसे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। छोटे से वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी, और आपकी अगर प्रॉब्लम सॉल्व होगी हो तो एक छोटा सा कमेंट ज़रूर करते जाना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।